शाबाश चाहिए ना तो कैसा फोटो इस साइड से हाथ लगाना 4-5 कैसे पैकेट दें बस ठीक है ये बस ये डबल ग्लास को दे रहा है ये 7 प्लेट रेडी करो डबल अंडे वाला किसके भाईजान ये एक मिनट मसाला में डालने का प्रोसेस पैक करके कितने डालने के लिए बोतल सारे 6 डबल अंडा अंदर एक अंडा शामी लग जाए चार में जी बॉडी के बॉडी नहीं देने लगाने हो बशीरे 2 बर्गर 3 पराठे 2 पराठे नहीं देते आप आके 2 बर्गर जब पे ना 2 पराठे पा के दो भाई 2 बर्गर पानी चार और उसका पूछना होगी जवाबदारी मेरा तो आके देने लगा आप भाई एक मिनट आ रहे हैं 2 बर्गर 2 पराठे 13 रुपये हो गए ये किस चीज के साथ लग रहा है ये 5 बर्गरों के साथ है ये 5 बर्गर ये ना मेरे छुरी कितने गई है ना तुम्हें छुरी कितने मेरी भी ये कितने हो गए मैं जो भी ऐसी कहीं हुई 2 बर्गर 2 पराठे कितने 13 रुपये पराठे और 10 छोड़ेंगे हाँ पराठे 10 ना 3 10 नहीं पता नहीं पिछले पता है अच्छा मैंने पराठे दे जा दे में कितने निशान 2 वीडियो साइड